ઓગસ્ટમાં ટ્રેનમાંથી ધક્કો મારીને બે પોલીસ કર્મીઓની હત્યા કેસમાં એક લાખ રૂપિયાનું ઇનામ ધરાવનાર આરોપીનું એન્કાઉન્ટર કરવામાં આવ્યું છે આ બે કોન્સ્ટેબલોએ ગેરકાયદેસર દારૂની હેરાફેરી રોકવાનો પ્રયાસ કર્યો હતો જેને કારણે તેમની હત્યા કરવામાં આવી હતી વિગતે વાત કરવામાં આવે તો ગયા મહિને ઓગણીસ વીસ ઓગસ્ટની રાત્રે બે કોન્સ્ટેબલ જાવેદ ખાન અને પ્રમોદ કુમારને બાડમેર ગુવાહાટી એક્સપ્રેસમાં ટ્રેનમાંથી ધક્કો મારવામાં આવ્યો હતો જેના કારણે તેમનું મૃત્યુ થયું હતું

आ, एक बाड़मेर गुवाहाटी एक्सप्रेस में एक घटना हुई थी जिसमें कुछ शराब तस्करों ने बहुत ही निर्शंस तरीके से रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के दो जवान थे प्रमोद और जावेद आ, दोनों की हत्या करके उनके शव रेलवे ट्रैक पर फेंक दिए थे उसके बाद से तत्काल जनपद गाजीपुर पुलिस एस एवं जी सभी लोग उस केस में लगे हुए थे और कुछ दिन बाद उस घटना का नावरण हुआ था और चार अभियुक्त उसमें से एक मुठभेड़ हुई थी चार अभियुक्त जेल भेजे गए थे उसके बाद दो अभियुक्त तो और जेल जा चुके हैं जिसमें अभी हाल ही में पचास हज़ार का इनामी बदमाश वो भी मुठभेड़ के उपरांत घायल होने के बाद रवि वो जेल गया था इसी प्रकरण में एक जो घटना का मुख्य साजिश करता था जिसके द्वारा ये घटना कार्य की गई थी सोनू जाहिर जो कि फुलवारी शरीफ पटना का रहने वाला है और उस पर एक लाख का इनाम घोषित हुआ था तो आज जानकारी प्राप्त हुई कि वो एक स्थान पर जो कि दिलदार नगर जमुनिया रेलवे ट्रैक के साइड में वहाँ से फिर से शराब का मूवमेंट कराने की फिराक में है तो मौके पर संयुक्त रूप से थाना गहमर गाजीपुर की पुलिस नोएडा एस टी एफ यूनिट एवं जी आर पी वहाँ पहुँचे उसकी घेराबंदी की तो घेराबंदी के दौरान उसके द्वारा पुलिस पर फायरिंग की गई जिसमें दो जवान पुलिस के घायल हुए और जवाबी फायरिंग में इसके ये भी गंभीर रूप से घायल हुआ जिसको सबसे पहले सी एस सी पर ले जाया गया वहाँ पर इससे इसको फिर रेफर किया गया गंभीर घायल होने के कारण और अभी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पर यहाँ पर आए हैं तो वहाँ यहाँ पर इसको डॉक्टर्स ने चिकित्सकों ने इसको मृत्यु इसकी डिक्लेयर की है और जिसमें इस मुठभेड़ के उपरांत इसकी मृत्यु उसमें हुई है तो अन्य वैधानिक कार्रवाई इसमें प्रचलित है इस गैंग के कुछ और सक्रिय सदस्य हैं जो कि अवैध रूप से विभिन्न रेलवे मार्गों पर रेल के माध्यम से शराब तस्करी करते हैं उन पर भी हम लगातार सक्रिय दृष्टि बनाए हुए हैं और उन पर भी जल्दी कठोर कार्रवाई की जाए रिपोर्ट सी न्यूज हवे जुओ देश दुनिया तमाम खबरों तमारी आंगड़ी ना टेरवे उठावो मोबाइल और गूगल प्ले स्टोर पर डाउनलोड करो हमारी सी ट्वेंटी फोर न्यूज मोबाइल ऐप